दोस्तों मेरे चैनल घुमक्कड़ी आकाश पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है और वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसको लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों ये जो वीडियो है ये गंगोत्री उत्तराखंड की एक मोटरसाइकिल ट्रिप के बारे में है। मैं गंगोत्री धाम में और यही वो जगह है जहाँ से हमारी जो होली रिवर है गंगा वो ओरिजिनेट होती है, यहीं से वो बनती है, यहीं से वो निकलती है और नदी के बहने की, पानी के कल-कल करने की आवाज़ आपको आ रही होगी। आप पानी का फ्लो देख भी सकते हैं कितना तेज़ और कितना अच्छा है। पानी ठंडा भी है यहाँ पर बहुत और बेहद ही खूबसूरत जगह है ये। गंगा इसका नाम आगे जाके पड़ता है, बट यहाँ पर जहाँ से ये निकलती है इसको भागीरथी नदी के नाम से जाना जाता है। वीडियो थोड़ा सा शेकी है, उसके लिए आई एम रियली सॉरी। ठंड बहुत ज़्यादा है, सुबह के 6 बज रहे हैं इस वक्त, तो मेरे हाथ थोड़े से शेक कर रहे हैं। आई होप यू एंजॉयड द 360 डिग्री व्यू। ये है दोस्तों गंगोत्री धाम का मुख्य मंदिर, मेन टेम्पल, और यहाँ पर आप पीछे की तरफ एक रेनबो को देख सकते हैं। इस फोटो में भी वो रेनबो विजिबल है, बेहद ही खूबसूरत। और ये एक वाटरफॉल टाइप का है जो वहीं रास्ते में, जब उत्तरकाशी से गंगोत्री के लिए जाते हैं तो ये वाटरफॉल पड़ता है। ये उसी के आसपास की तस्वीरें हैं। यहाँ पर आप पीछे बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ भी देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं ये बताना चाहूँगा कि जो रोड्स हैं, जो सड़कें हैं, जो ऋषिकेश से उत्तरकाशी होते हुए और फिर गंगोत्री तक जाती हैं, वो बेहद ही अच्छी रोड्स हैं। कहीं कोई ख़राब रोड आपको देखने को नहीं मिलेगी। और साथ ही साथ तरह तरह की सुविधाएं भी लगाई गई हैं वहाँ पर, जैसे कि पीने के पानी के लिए हैंडपम्प्स और रुकने के लिए भी जगह जगह पर स्थान बनाए गए हैं, शेड्स बनाए गए हैं। वहाँ पर अगर धूप में आदमी आराम कर सकता है, क्योंकि बहुत से जो यात्री होते हैं वो पैदल गंगोत्री की यात्रा करते हैं, क्योंकि ये हिंदू धर्म के जो 4 धाम हैं उनमें से एक बहुत इम्पोर्टेंट इसको माना जाता है। तो इसके लिए यहाँ पर बहुत सारी सुविधाएं भी दी गई हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहें। आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।